अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। आज बड़ी मज़ेदार सी एक रेसिपी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। सब घरों में बनती है शामी कबाब, कोई अनोखी वो नहीं, लेकिन हर घर में डिफरेंट बनती है। मतलब जब मैं आपको बताऊंगी तो बहुत से लोगों को वो होगा कि अच्छा आलू, शामी कबाब में आलू, लेकिन बना के देखिएगा कि किस तरह बनता है।